जिंदगी आज ही क्या पता कल किसने देखा गवार है फिर दुनिया से। मैं खुदा की नजदीक का बंदा उसी का रिलेशन में पड़ा रहा खुदा के। फीलिंग से निकलती क्या पता सोचा लिखता मैं शक्ति जन भूजा के। इंसान बहुत मतलब ही जानवर धरती पे याद करता। लेट्स गो। जिंदगी आज ही क्या पता कल किसने देखा गवार है फिर दुनिया से। मैं खुदा की नजदीक का बंदा उसी का रिलेशन में पड़ा रहा खुदा के। फीलिंग से निकलती क्या पता सोचा लिखता मैं शक्ति जन भूजा के। इंसान बहुत मतलब ही जानवर धरती पे याद करता इंसान से दूर जाके। आधा बेटी का फ्लैट में शॉर्ट बजे अपोजिट घाट गैंग डब्ल्यू में नंबर चेंज। इशारा नंबर 36 बता रहे हम मटीरियली झेले सब हाई पेडल करते शेयर। सब औरत ने सेम ब्रो कैरेक्टर मैटर जमद रखे औरत के बाहर फिर लाइफ में कर्मा पे बिलीव शाने बेटे घर पे और छोटे लोग चांद पे देख। इधर आ कान पट्टी चेक तेरी भसड़ के अंधेरा मेरे देश की वीडियो। मैं आई लव स्लम से मर्द को दो औरत दो बच्चे कौन पैसे नहीं वीडियो को। खेकड़ों की बस्ती है नाम जिसका छाती में सूरज झुकी रंगू पीढ़ी को। आधा तेरी छोटे लो फुकट की 12 ने की अक्कलन ज्ञान दे रही। अच्छा बोला घर पे रैप तेरे बस का नहीं रैपर ले बिजी नहीं असली में। कितना ही बढ़ाऊंगा शाना तो शान भट्टी घर पे रख ब्लेड रखते झिपड़ी में। फाइल में टैग दे ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम एंड एवन से ग्रेटेस्ट एंड स्टिल द सेम। उतरा में सीन में बिना प्रॉफिट के हवसा दौलत की नाइफ फेम। मैं भी वो रंगी जो निकलता मुश्किल से गले लगा लो जो किसी को। मुंबई के लोकल से धक्के बुके खाके सफर में निकला कुछ करने को। प्रत्येक शुभकामाच्या अगोदर आई बाबा सर्वश्रेष्ठ आणि सर्वप्रथम प्रणाम तुम्हा करुणे मी निघतो पैशाना साधो नाकाना जपतो। पास माझं नाकू तर खूप तरी अंधारातून उजव्याच्या दिशेला पळताना पाय माझे थांबले नाही कधी कोणा कशाला बस झाला भ्रष्टाचार अत्याचार। ब्लड माझं ब्लू फक्त चार्जेचा प्रचार हिप हॉप हेड कॉर्डर माझा मानपूर मुंबई 43 करा पुरा सिनाज